क्लास 12 के बिहार बोर्ड का एक क्वेश्चन है। वाई डज गांधी जी से दैट माइंड इज ए रेस्टलेस बर्ड। गांधी जी क्यों कहते हैं कि मन एक बेचैन पक्षी है। वाट मेक्स द माइंड रेस्टलेस। मन अशांत क्यों रहता है। वाट मेक्स द माइंड रेस्टलेस। मन अशांत क्यों रहता है। आंसर, गांधी जी से दैट माइंड इज ए रेस्टलेस बर्ड। गांधी जी कहते हैं कि मन एक अशांत पक्षी है। बिकॉज इट इज़ नेवर सेटिस्फाइड, क्योंकि यह कभी संतुष्ट नहीं होता है। सेटिस्फाई का मतलब होता है संतुष्ट होना। द मोर इट गेट्स द मोर इट वांट्स। जितना अधिक उसे मिलता है वह उतना ही अधिक चाहता है। द मोर इट गेट्स, जितना अधिक उसे मिलता है उतना ही अधिक वह चाहता है। धन्यवाद।